में सारे ट्रैफिक क्लोज ले लो। हाँ ले ले Absolutely, been waiting for this one for a very, very long time. It's a really great feeling, a feeling of pride to watch a woman portray a character like this. And I think Nimrat has been the best choice for this. She's a stunning woman. She comes from a background where I think she understands. The turmoil and the bravery and the strength that you really, really need to, I would say, pull up in life, in real, not just on reel, but in real, to pull off something like this and to serve the nation. And I think with a lot of excitement and a lot of pride, I'm here because I can't wait to watch this series. Before this? Yeah. Like woman empowerment. See, today any woman who goes and stands up and does something independently, becomes independent, stands on her own feet. Women empowerment is not just a fancy word where we say jab aapne nara laga diya to women empowerment ho gayi. For any woman to stand up on her own feet, to be independent, to stand up for her own choices, stand ground for her own opinions, have your own opinions and voice them out. I don't know Nimrat too personally. I don't know her personally, in fact. But of whatever I've heard from her in her interviews or you know, however she conducts herself, she comes across to be that woman. So women empowerment is really about standing your ground, standing as a woman, standing as an individual, and having your own and making your own individual choices. And I think that's what she is about. I could be wrong, but like I said, whatever I've understood of her, it also comes across in the kind of choices she makes in her work. You know, when I saw Lunchbox, I was floored by her performance. It takes a lot of courage for us women also to portray difficult, challenging, sometimes controversial parts on screen. That, I think, is women empowerment. It's not just a word to use where you say ki hamari bhi awaaz hai. Awaaz hai to awaaz dusro logo ko sunane ke liye aapke paas bahut zari aur bahut tarike hai. So for me, that's women empowerment. And every woman today who's doing what she wants to do in life is an empowered woman and helps inspire all the others. So did you see the most awaited movie of Bollywood, like I still haven't seen it. No, I'm sorry. I was out of the country and then I was busy working because Haksay is coming out and I'll see you all tomorrow again. Thank you so much. Thank you. Roll. Happy with the response getting the yes game. Really happy. I mean, 26 January ko release hui, and after that the phone calls which I got, or people who are reacting on social media or like friends and family, everybody is like the feedback is really something which has made us happy. And thank you everybody, thank you. So how was the experience to working with Ekta, known as the TV sensation? Uh-huh. No, she is not just TV sensation. I mean, like, she is a complete producer. She knows, she has produced very good feature films and television shows, and now the web series. So it was a wonderful experience. She is creatively also very strong, so that really helps. And she understands what goes into the making. So yeah, it was a great experience. Thank you so much and wish you all the best. Thank you. Thank you. Thank you. देव साहब पे रोल चलो ओके रोल चल भाई क्या आ जाओ आ जाओ थोड़ा इस तरफ अवसर अरे दैट्स इट बस बस चल बहुत एक्साइटेड टू सी ऑल ऑफ लाइक एपिसोड व्हाट यू हर्ड व्हेन यू कम बिफोर यू अंग्रेजी में बोलूं इंग्लिश हिंदी में बोलूं बोलो हां हिंदी साहब देखिए मुझे शो के बारे में ज्यादा नहीं मालूम इतना जानता हूं कि ऑल्ट का है बालाजी का है एकता का है
मैं उनके लिए एक शो कर चुका हूँ, एक सीज़न बेवफासी वफा, जो काफ़ी अच्छा चला था। और ऑल्ट के जितने भी शोज हैं हटके होते हैं, अलग होते हैं, कटिंग एज पे होते हैं, नई बाउंड्रीज एक्सप्लोर करते हैं। तो मैं देखना चाहता हूँ इस बार इस शो में क्या किया जा रहा है, क्योंकि एक तो हमेशा कुछ ना कुछ नया ट्विस्ट लाती है, तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ देखने के लिए कि इस बार नया क्या किया। सर, नाम में ये टेस्ट केस रखा है, तो क्या माइंड आता है कि किस तरह का? पता नहीं यार किसका टेस्ट होने वाला है यार। मुझे कुछ आइडिया नहीं है, बिल्कुल ओपन माइंड आया हूँ, मुझे कुछ नहीं मालूम। मैंने ना ट्रेलर देखा ना कुछ, मैं बिजी था, मगर आई एम ईगर टू सी कि क्या निकलता है, किसका टेस्ट होता है, टेस्ट में क्या होता है, कौन पास होता है, कौन फेल होता है। सो आई एम वेरी एक्साइटेड है, देखते क्या करते हैं। मोस्ट प्रॉब्ली हमारा सीजन टू आएगा, तो उसी की वेट कर रहे हैं अभी। आई थिंक जितने सीजन वन निकल रहे हैं वो निकल रहे हैं, फिर जब सीजन टू की बारी आएगी तो वो आएगी, वो आएगा, और देखते हैं। टीवी तो चलता रहता है यार। अभी तो फिल्म मेरी रिलीज हुई है पिछले हफ्ते ही, माय बर्थडे सॉन्ग, तो उसका रिस्पांस बहुत ही अच्छा था। मगर अब थोड़ा डायरेक्शन और राइटिंग से थोड़ी छुट्टी लेके वापस एक्टिंग, थोड़ी देर एक्टिंग करूँगा, फिर दो तीन साल बाद फिर कोई फिल्म बनाने का प्लानिंग है। थैंक यू, थैंक यू। अरे बाप रे, यू नो टेस्ट केस एक वो पहला शो है जिसकी कहानी आप शायद किसी भी हालत में टेलीविजन पे नहीं दिखा सकते थे। टेस्ट केस वो ऐसा शो है जो कि कहानी सुनानी बहुत ज़रूरी है, बिकॉज ऐसी कहानियाँ अगर नहीं देखने को मिलेंगी देन दिस समथिंग दैट यू आर लैकिंग आउट ऑन। एंड आई एम सो ग्लैड दैट इस तरह की स्टोरीज़ वापस आ रही हैं, इस तरह की स्टोरीज़ बताई जा रही हैं। इट्स सो एक्साइटिंग, एक एड्रेनलिन रश आ जाता है जब आप देखते हो इस तरह की कहानी को। इट्स सो एक्साइटिंग टू वॉच। कौन से कैरेक्टर को देखने आ जा पाए? किस कैरेक्टर को देखने के लिए हम आएंगे? वी ऑल वॉन्ट टू सी निमृत यार, जिस तरीके का उन्होंने काम किया है, इतनी तारीफें मैं सुन रहा हूँ। आई एम सो वॉचिंग, सो वेटिंग टू वॉच हर ऑन स्क्रीन एंड लाइटेड अप। एंड प्लस आई हैव हर्ड द इंटायर कास्ट ऑफ टेस्ट केस इज फैंटास्टिक, फैंटाबुलस। सो आई एम वेटिंग टू सी एंड टेक दैट होल एक्सपीरियंस जो इन्होंने इतनी मेहनत से किया है। इट्स सुपर्ब जॉब। एवरी वन हैज सीन पद्मावती, उसका आपने बिजनेस देखा है जो हो रहा है, सुपर्ब जॉब ऑन पद्मावती। सी पद्मावती का ना आई थिंक सारे कैरेक्टर्स बहुत ही माइंड ब्लोइंग है। आई थिंक वॉट इज़ अमेजिंग अबाउट रणवीर सिंह इज़ दैट आप उनसे नफरत करते हो फिल्म देखकर, जबकि आप उनसे प्यार करते हो बाहर। तो आई थिंक दैट्स वन ऑफ द बेस्ट परफॉर्मेंसेज। ही रिमाइंड्स मी ऑफ अमरीश पुरी। जब आप अमरीश पुरी को रिमाइंड कर सकते हो देखकर रणवीर सिंह को, तो यू रियलाइज वॉट परफॉर्मेंस इज। बट सो हैज शाहिद। शाहिद इज़ फैंटास्टिक इन द फिल्म, द वे ही हैज स्टूड अप अगेंस्ट समथिंग सो ड्रास्टिक different, and वो बहुत ही difficult character रहा है। And Deepika is poetry in motion, and I have to please also say Aditi Rao was fantastic in the film. She is there for a limited time, but the way she comes on screen, she lights it up. I think the entire cast and obviously the director, which is Sanjeev Labhansali, he's a magician. Yeah. अरे यार मूवी मैं बनाऊंगा, दिखूंगा नहीं दिखूंगा उसकी गारंटी नहीं दे रहा हूँ, पर डेफिनेटली मैं, हाँ नहीं नहीं मैं, मुझे लगता है कैमरे के पीछे आप मुझे मेरा बहुत सारा काम देखेंगे। मुझे बहुत एक्साइटेड है उस तरह का काम करने में, तो आई थिंक दैट विल बी सुपर। काफ़ी रूमर्स आ रहे हैं आपके और शिल्पा शिंदे के शादी के बारे में, तो क्या कहना चाहेंगे इस रूमर्स के बारे में? क्या बोला तुमने? काफ़ी रूमर्स आ रहे हैं, देखा जाए तो फिर आपके और शिल्पा शिंदे के शादी। सुनाई नहीं दे रहा मुझे, हाँ सुनाई नहीं दे रहा मुझे। ओके, थैंक यू सो मच, थैंक यू। मैम सेंटर लुक, लाइट चालू करना सदा।
बोलो नहीं वेट वेट रुको रुको ऐसे अरे ऐसे ले लो हां हां बस नहीं नहीं सर रोल है बच्चा मत देने अरे विजुअल विजुअल पागल पागल वॉइस कर लाइक मैडम पीछे हो जाओ रुको है ऊपर ले रोल रोल संजय भाई ऊपर ले रोल I'm very excited. For starters, I think the character that Nimit is playing, I think, is absolutely fantastic. Unfortunately, I've not seen the first two, and I think they're showing the third one onwards now. But this is the only chance I had, so I'm just here for Ekta. Absolutely, and I think she's really lucky to be given such roles. One can only hope that we get to portray such characters as well. Well, honestly, I haven't really signed anything new, and I don't want to just say that, you know, there's something in the pipeline or any of that. I've not really liked what's come my way. Let me just put it that way. Hopefully, something soon. Of course, I went for the trial, and I absolutely loved it. It was every frame was like a painting, and what can one say about the performances? Every one of them was so brilliant, especially Ranveer. I loved all of them. I think all of them were perfect in their characters, but the one character that stood out for me was Ranveer's. Thank you, thank you. Thank you. Thank you. चलता बैग की भी मर्जी सिटी होती ना सलाम लाइट चालू कर थैंक यू लाइट जीता भाई मैम लुक किया cutest please don't call me cute huh? one thing I don't want to be called cute okay roll Nimrat's a very dear friend and I've known her for really long. We've done theatre together and somewhere I've seen Nimrat start her journey so it's really nice to see her you know grow so much and I know ki ye role uske bahut dil ke kareeb hai because uske father army officer the so I'm really excited to watch her and mujhe pata hai ki usne bahut hard work kiya hai iske liye and she's trained very hard for this show and I'm sure she's nailed the performance I don't know ask Ekta I don't know no. Right now I'm doing a new play it's called Dekh Behen which is happening on 3rd and there's another play Sar Sar Sarla jo main Makar Deshpande ke sath karti hu so there are a couple of things lining up and yeah so you'll see whenever they're out recent Bollywood no but I want to watch Padmavat for sure I was in Jaipur the date release but wahan par andolan chal raha tha karni sena ka to hum log dekh nahi paye warna mera hi sati ho jata thank you thank you thank you Thank you.
look here. Sir, look center. Thank you. Sir, center look. Okay. Hello, rolling. I'm very excited to see this because बहुत ही अलग concept है. I think it's a tribute and हमें हम सबको in fact सलाम करना चाहिए उन औरतों को जो हमारी सुरक्षा के लिए तैनात हैं. एंड जो जज्बा हम हमेशा सोचते हैं कि सिर्फ मर्द सिपाही में होता है लेकिन वो औरत में भी होता है. एंड वो बहुत अच्छी तरह दिखाया गया है इस वेब सीरीज में. तो आई थिंक आई एम रियली एक्साइटेड टू वॉच दिस. एंड निमृत कौर इज अ फैंटास्टिक एक्टर. यू नो सर, आपने टीजर देखी है? टीजर मैंने देखा है बट टीजर मैंने थोड़ा सा ही देखा था. आई वुडंट बी एबल टू सी द होल टीजर बट इसलिए तो ज़्यादा एक्साइटेड हूँ टू सी द एंटायर एपिसोड. ओके, निमृत कौर ये वेब सीरीज एक वुमेन एम्पावरमेंट को एक पुश अप कर रही है और जब उनका नाम आता है तो वुमेन एम्पावरमेंट शुरू हो रहा है, उनके बारे में क्या कहना चाहिए? आई थिंक निमृत कौर इज अ फैंटास्टिक एक्ट्रेस. एंड जितने मैंने रोल किए हैं जो शी डन वेरी लॉट ऑफ बोल्ड कैरेक्टर्स, मतलब जो नॉर्मल कमर्शियल से हटके हैं. सो एंड एकता कपूर अगेन अनदर एग्जाम्पल ऑफ वुमेन एम्पावरमेंट. सो आई थिंक टू ऑफ देम कमिंग टुगेदर इज गोना बी अ माइंड ब्लोइंग कॉम्बिनेशन. ओके, तो आपको अगर करना है वेब सीरीज तो आप करना चाहेंगे आप आगे? यार व्हाई नॉट, डेफिनेटली. आई थिंक इट्स अ ब्यूटीफुल प्लेटफॉर्म टू डू वेब सीरीज एंड अगर मौका मिले तो व्हाई नॉट. नहीं, अब तक देख नहीं पाया बिकॉज आई हैव बीन शूटिंग सो आई हैवंट फाउंड द टाइम टू सी इट. आई एम रियली एक्साइटेड टू सी इट बिकॉज आई हैव हर्ड दैट रणवीर कपूर रणवीर सिंह इज ब्रिलियंट इन द फिल्म. आई थिंक या थैंक यू. सुपर कूल लुक नहीं यार, मेरे को पता नहीं था तुम लोग हो गए यहाँ. मैं कहानी लिख रहा हूँ, मैं कहानी लिखने वाला हूँ ऐसी. उस पर हम लोग एक सीरीज बनाएंगे, आप लोग सब आना देखने के लिए. वो कहानी होगी आप लोगों के बारे में, कैसे आप लोग हर जगह जाते हो और वहाँ क्या क्या लोग मिलते हैं और वही लोग अलग अलग जगह में मिलते हैं, सेम बातें होती हैं और ऐसा रिलेशनशिप के बारे में मैं एक सीरीज बनाने वाला हूँ. वो यहीं पर उस पर करूँगा. और वही तो कह रहा हूँ, इट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग थिंग. यू कैन हैव वेरी इंटरेस्टिंग स्टोरीज ऑन अ वेब सीरीज. एंड दिस वन आई हैड रेड अबाउट इट इन द पेपर सम डेज बैक एंड वेरी एक्साइटेड टू वॉच इट. एंड एक नई दुनिया है जो हमारे सामने खुल रही है और हम बहुत एक्साइटेड हैं एज डायरेक्टर्स बिकॉज इसमें दूसरी तरह की कहानियाँ जो ड्यूरेशन की वजह से हम फिल्म में नहीं कर सकते थे वो इसमें कर सकते हैं. जब मैं स्क्रीनिंग पे जाता हूँ मैं क्या करता हूँ कि स्क्रीनिंग पे मैं झूठ नहीं बोलता हूँ. तो या तो मैं कुछ ऐसी बात कह देता हूँ, अगर मेरा कोई अच्छा दोस्त है तो मैं एकदम बिल्कुल सच बोल देता हूँ क्योंकि मुझे लगता है धंधे में झूठ नहीं बोलना चाहिए. बहुत सारे लोग हैं एक्चुअली जो डायरेक्टर्स हैं वो एक दूसरे से बहुत ज़्यादा क्लोज हैं, वो लोग हमेशा सही वर्डिक्ट देते हैं. फिर जो मेरे क्लोज फ्रेंड्स हैं वो सब सही वर्डिक्ट ही देते हैं मुझे. हाँ जी सर, देयर इज नो सीक्वल, देयर इज नो सीक्वल दैट आई एम मेकिंग राइट नाउ. इट्स डेफिनेटली नॉट अ सीक्वल ऑफ जब वी मेट दैट आई एम मेकिंग. As you said कि अभी हम एक मीडिया रिपोर्टर्स और एक सेलिब्रिटी की कहानी लिखूंगा तो फीमेल रिपोर्टर कौन होगा, मेल रिपोर्टर बॉलीवुड इंडस्ट्री? ये अच्छा सवाल किया आपने क्योंकि ये कॉन्सेप्ट अभी आया आप लोगों से बात करते हुए कि मैं ये सीरीज बनाऊंगा. तो मेल रिपोर्टर कौन हो सकता है, फीमेल कौन, पता नहीं. मैं देखूंगा यार, कास्टिंग करनी पड़ेगी मगर बनाऊंगा. आइडिया अच्छा है. हाँ हाँ, आई सॉ द फिल्म. वेरी गुड, लाइक इट्स अ ट्रू ब्लू संजय बंसाली फिल्म, लार्जर देन लाइफ, वेरी वेरी एस्थेटिक एंड एक्टर्स हैव डन वेरी वेल, एंगेजिंग स्टोरी. ओके सर, रिसेंटली स्वरा भास्कर अब यार मुझे पता नहीं उसने क्या लेटर लिखा है एक्चुअली. अब मैं बता देता हूं सर, उनमें लिखा है कि जहां वुमेन आगे
बढ़ रही थी वापस 20 साल पीछे लेके गए एज अ सती ले ले या जौहर के बारे में हो सकता है मैं मतलब कि आई अंडरस्टैंड द पॉइंट बट आई वुडंट लाइक टू कमेंट ऑन दैट इट्स समबडीज पर्सनल व्यू थैंक यू सर